لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الكريم وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد إنا لله وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ عزاداران مظلوم کربلا ماتمداران سید الشہداء فرش خاک پر بیٹھے ہوئے امام کے سوگواروں کس زبان سے عرض کیا جائے کہ آج گلشن زہرا کس انداز سے تاراج ہو گیا عزاداران امام فرش خاک پر بیٹھے ہوئے امام کے چاہنے والوں کس انداز سے پرسہ پیش کیا جائے میری سمجھ میں نہیں آتا کہ سب سے پہلے کس کو پرسہ دیا جائے ام لیلہ کو علی اکبر کا پرسہ دیا جائے ام فروہ کو قاسم کا پرسہ دیا جائے یا رباب کو ششماہ علی اصغر کا پرسہ دیا جائے میرے عزیزوں کچھ گزارشات آپ کے سامنے مجلس سے پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس منزل پر جس مقام پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں بڑے احتیاط سے بیٹھیے گا اس لیے کہ ممکن ہے کہ اسی خاک پر آپ کے اگل بغل کہیں چار برس کی بچی سکینہ اپنی پھوپھی کی انگلی پکڑے ہوئے یہ بیان کر رہی ہوگی یہ پھوپھی اماں یہ کس پر ماتم کر رہے ہیں یہ کس کے رونے والے ہیں تو جناب فرماتی ہیں اے میری بچی یہ تمہارے بابا کا ماتم کر رہے ہیں تمہارے بابا پر گریہ کر رہے ہیں تو بچی تڑپ کر یہی کہتی ہے اے پھوپھی اماں کیا یہ لوگ کربلا میں نہیں تھے تو جناب زینب کہتی ہے نہیں بچی یہ لوگ کربلا میں نہیں تھے تو بچی طلب کے کہتی ہے کہ اے پھوپھی اماں اگر یہ لوگ کربلا میں ہوتے تو شاید میرا بابا قتل نہ کیا جاتا ارباب اللہ ہاں یہی نہیں بلکہ جنت البقیع سے ایک بی بی آتی ہے آپ پرسہ دینے کے لیے بیٹھے ہیں نا مادر حسین کو پرسہ دیجئے اور پرسہ دینے میں کوئی کوتاہی نہ ہونے پائے عزاداروں اس لیے کہ جنت البقیع سے وہ معظمہ آتی ہیں ایک ہاتھ ٹوٹی ہوئی پسلی پر ہوتا ہے ایک ہاتھ میں رومال ہوتا ہے ایک ایک عزادار کے سامنے اے میرے لال کے رونے والوں میرے لال کے زخموں کا مرہم دے دو میرا لال بہت زخمی ہے ارباب اعظم لو میں کس کس منظر کو پیش کروں میرے عزیزوں آج ہی وہ دن گزرا یہ ایسا دن گزرا ہے جس میں حسین کا بھرا گھر اجڑ گیا ارباب اعظم کس زبان سے شام غریبہ کا بیان کیا جائے ہاں بس ایک شعر آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں کہ چراغ شام غریبہ میں کس طرح جلتے لگائی آگ ہے خیموں میں روشنی یوں ہے ارباب اعظم یہی وہ دن ہے کہ جس دن حسین نے کبھی اپنے بیٹے علی اکبر کا لاشا اٹھایا کبھی قاسم کے لاش کے ٹکڑے اٹھائے تو کبھی انو محمد کا لاشا اٹھایا کبھی برابر کے بھائی عباس کے بازو اٹھائے جب کوئی نہ بچا تو امام نے ایک مرتبہ آواز استغاثہ بلند کیا اس استغاثے کی آواز پر ششماہ علی اصغر نے اپنے آپ کو کہوارے سے گرا دیا امام نے بچے کو آغوش میں لیا پھر ایسا داغ امام کو اٹھانا پڑا کہ امام نے لاش علی اصغر کو ہاتھوں پر لے کر کہا کہ میرے چاہنے والوں کاش تم عاشور کے دن ہوتے تو یہ منظر دیکھتے کہ حسین کیسے پانی مانگ رہا تھا اور ظالموں نے انکار کر دیا پھر امام فرماتے ہیں کہ میرے چاہنے والوں جب کبھی ٹھنڈا پانی پینا تو حسین کی پیاس کو یاد کر لینا ارباب اعظم علی اصغر کو قربانی پیش کرنے کے بعد ہمارا مظلوم امام خود
मैदान कारजार में पहुंचते हैं और एक क़यामत की जंग करते हैं। जंग करते करते कभी लाशे अली अकबर पर पहुंचते हैं और आवाज़ देते हैं, मेरे लाल अली अकबर उठो, ज़रा बूढ़े बाप की जंग को तो देखो। कभी जंग करते करते फरात की तरफ पहुंचते हैं, भाई को मुखातब करके आवाज़ देते हैं, ए भैया अब्बास ज़रा हुसैन की जंग तो देखो। अरबाब आज़ाद जंग करते करते फौजें जब कूफे की दीवारों से टकराने लगती हैं, एक मर्तबा गैब से आवाज आती है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजी इला रब्बिक राजियतन मर्जिया, ए नफ्से मुतमईन अपने रब की तरफ पलटा, तेरा रब तुझसे राजी हो गया है, तू अपने रब से राजी हो जा। अरबाब आज़ाद ये सुनना था कि चारों तरफ से हमले शुरू हो जाते हैं, किसी ने तलवार से वार किया, किसी ने तीर से वार किया, जिनके पास कुछ नहीं था वो अपनी झोलियों में पत्थर लेकर आए थे, उन्होंने हमारे गरीब इमाम पर पत्थरों की बारिश की। अरबाब आज़ाद इमाम की शहादत जब वाकई हो जाती है तो एक मर्तबा जनाबे फिजा शहजादी ज़ैनब के पास तलब कर पहुंचती है और कहती है, शहजादी गजब हो गया, कहती है शहजादी गजब हो गया। तो जनाब ज़ैनब फरमाती हैं, ए फिजा क्या गजब हो गया, मेरा अली अकबर मार दिया गया, क्या इससे बड़ा भी कोई गजब होने वाला है। कहा नहीं शहजादी, गजब होने वाला है। कहा क्या होने वाला है, मेरा माजाया हुसैन 3 रोज का भूखा पैसा ज़िबा कर दिया गया, क्या इससे बड़ी भी कोई मुसीबत आने वाली है। लेकिन फिर फिजा कहती हैं, शहजादी बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है। एक मरतबा फिजा कहती हैं, ये शहजादी घोड़ों की नालेबंदी की जा रही है, लाशों के पामाले की तैयारी हो रही है। अरबाब आज़ाद अब ज़ैनब तड़प जाती हैं और कहती हैं, ए फिजा कुछ ऐसा बंदोबस्त कर दो कि मेरे भैया का लाशा पामाल न हो। एक मर्तबा फिजा एक बरंदी पर जाती हैं और कहती हैं, मैं एक शेर को आवाज़ दूंगी, शायद वो मौला के लाशे को बचा ले। फिजा ने आवाज़ दिया, हारिस नाम का वो शेर आया, लेकिन आने में ताखीर हो गई, जब तक लाशे पामाल हो चुके थे। अब वो शेर एक एक लाश पर पहुंचता है, एक एक टुकड़े पर पहुंचता है, जब लाशे हुसैन पर पहुंचता है तो एक मर्तबा जार जार रोना शुरू करता है, ए खुदा फरियाद, ये जानवर भी हुसैन को पहचानते थे, लेकिन ये कैसे उम्मती थे जिन्होंने हुसैन को ज़िबा कर दिया। अरबाब आज़ाद बस बहुत जल्दी आपकी ज़हमत तमाम कर रहा हूँ। अरबाब आज़ाद अब इस मंजर के बाद ज़ालिम आगे बढ़ते हैं और खेमों में आग लगा देते हैं। रावी कहता है, उसी असना में मैंने देखा कि कोई तमीन कामत बीवी है जो जलते हुए खेमे से अपने पुश्त पर कोई भारी चीज लेकर आई है। मैं लपक गया, मैंने चाहा कि देखूं क्या है, तो मैंने देखा कि कोई लाग और कोई बीमार है। मैंने किसी से पूछा ये कौन है, तो बताया गया कि ये हुसैन के फर्जंद इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, जिसको जनाब ज़ैनब जलते हुए खेमे से निकाल कर लाई है। अरबाब आज़ाद अब अपने दिलों को संभाल लें, अब ऐसी मंजिल आने वाली है, इसलिए कि 4 साल की बच्ची पर इस अंदाज से जुल्म हो रहा है कि खैमे जला दिए गए। अब उन्हीं जलते हुए खैमों में अब शिम्र का बयान है अजीजों। शिम्र कहता है, जब मैंने खैमे को जला दिए तो बच्चे सहरा की तरफ भागे, उन्हीं बच्चों में एक ऐसी बच्ची थी जिसके दामन में आग लगी हुई थी। मैंने देखा बच्ची सहरा की तरफ बढ़ती चली जा रही है, उस आग की रोशनी में मैंने देखा उसके कानों में कीमती बूंदे हैं। मैंने चाहा कि उन बूंदों को उतार लूं, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया, मैं आहिस्ता आहिस्ता दौड़ता हुआ उसके पीछे चलता रहा और बच्ची आहट पाके सहरा की तरफ भागती रही। जब कुछ दूर निकल गई, मैंने सन्नाटा देखा तो कहता है कि मैंने अभी भी बूंदे नहीं उतारे। मैंने अपने नैजे को उठाया और बच्ची की पुश्त पे वार किया, बच्ची जमीन पे गिरी, बच्ची ने किसी को नहीं पुकारा, बस नजब का रुक करके आवाज दिया, ए दादा नहीं ये मुर्तजा, आवाज दिया, ए दादा नहीं ये मुर्तजा, मेरी मदद कीजिए। और
बेजा, अब शाम होने लगती है, अंधेरा छा जाता है। जब अंधेरा छा जाता है अजीजो, उस वक्त गुजरा है, अब जालिमों को ये एहसास होता है कि शायद हमने बहुत गलत कर दिया है। उन्हें ये एहसास होता है, अब कुछ लोगों ने, कुछ जालिमों ने कहा, ए शिमर, ए उम्र साथ, खबरदार, तुमने हुसैन को प्यासा जिबा कर डाला, उनके बच्चों को तुमने कत्ल कर दिया, लेकिन अब इनकी खवातीन को, इनकी मस्तूरात को कब तक भूखा प्यासा रखोगे? अब ये हुआ कि थोड़ा सा दाना और थोड़ा सा पानी लेकर चले जाओ, और जो जली हुई खेमे की कनात पर बैठी हुई बीवियां हैं, इन्हें कुछ पानी और दाना दे दिया जाए। लेकिन अब शर्म आ रही है, कोई कहता है कि अरे मैं कैसे लेकर आगे बढ़ूं, मैंने हुसैन के बेटे के सीने पर नैजा मारा था, मुझे शर्म आ रही है, मैं नहीं जा सकता। फिर और किसी से कहा जाता है तो कहता है अरे मैं कैसे आगे बढ़ूं, मैंने कासिम के जिन पर घोड़े दौड़ाए थे, मैं कैसे आगे बढ़ सकता हूं, मुझे हया आ रही है, मुझे शर्म आ रही है। किसी और से कहा गया तो उसने कहा कि मैंने अब्बास के दाहिने बाजू को कलम दिया था, मैं कैसे आगे बढ़ सकता हूं। जब कोई नहीं आगे बढ़ा तो एक मर्तबा लोग ये गुजारिश लेकर जौज-ए-हुर के पास जाते हैं, थोड़ा सा पानी और अपने सर पर कुछ दाना लेकर उन्हें रवाना किया जाता है। अरबाबे अज़ा ये कह के रवाना किया जाता है कि जाओ हुसैन के बच्चों को कुछ दाना पानी दे दो। अब ये मुअज़्ज़मा हुर की ज़ौजा लेकर पहुंचती हैं। अब अज़ीज़ो जैसे ही दाना पानी पहुंचता है, लीजिए आपके सामने अब वो मंजर भी पेश किया जा रहा है कि किस अंदाज से पानी पहुंचाया गया था, किस अंदाज से दाना पहुंचाया गया था। ये छोटे छोटे बच्चे उसी मंजर की यादगार हैं। अरबाब-ए-आज़म जैसे ही पानी पहुंचता है, बस बीवियों में कोहराम मच जाता है। ज़ैनब ने जैसे ही पानी को देखा, फुरात का रुख करके आवाज दिया, ए भैया अब्बास, जिस पानी के लिए तुमने बाजू कलम करा दिए, पानी ना आ सका, और देखो अब वो पानी आ गया है। अरबाब-ए-आज़म अब एक कुएं में पानी निकाला जाता है, और पानी जनाबे ज़ैनब के हाथ में है। जनाबे ज़ैनब सकीना के पास लाती है और कहती है, बच्ची तुम बहुत प्यासी हो, ये पानी पी लो। लेकिन बच्ची कहती, फूफी अम्मा पहले आप पीजिए, इसलिए कि आप मुझसे ज्यादा प्यासी हैं। जनाबे ज़ैनब कहती है, ए बेटी, ये अरब का दस्तूर है कि पहले बच्चों को खाना पानी दिया जाता है, फिर बड़े खाते हैं। बस जनाबे सकीना ने जैसे ही ये बात सुनी, कूजे को लिया और मख्तल की तरफ बढ़ी। जनाबे ज़ैनब ने पूछा, बेटी कहाँ जा रही हो? सकीना कहती, फूफी अम्मा आप ही ने तो कहा ना कि सबसे पहले छोटे को पानी पिलाया जाता है, मुझसे छोटा मेरा भैया अली असगर, मुझसे छोटा मेरा भैया अली असगर है, मैं अपने भैया अली असगर को पानी पिला दूं। ज़ैनब ने कलेजे से लगाया और कहती, हे बेटी, हौज़े कौसर से तुम्हारे दादा ने उन्हें सैराब कर दिया है। अजीजो, मुख्तसर सा दाना, मुख्तसर सा पानी, अरबाब-ए-आज़म बच्चों को ज़ैनब ने खिला कर सुला दिया। जब बच्चे सो गए, अब अरबाब-ए-आज़म जरा तसव्वुर करें, वो ज़ैनब जिसके सर पे चादर नहीं है, वो ज़ैनब जिसका खैमा जल चुका है, वो ज़ैनब जो इससे पहले शायद चैन की नींद सोती रही हो, इसलिए कि अब्बास जैसा मुहाफिज जिंदा था। लेकिन आज वो ज़ैनब कैसे चैन पाए, कैसे सुकून पाए? रवायत कहती है कि ज़ैनब एक टूटा हुआ नैजा लेकर अब जली हुई कनातों के इर्द गिर्द घूम रही हैं कि कोई आने न पाए। ये रोए हुए बच्चे, ये लुटी हुई बीवियां कुछ देर आराम कर ले। अजीजो, कुछ देर गुजरी थी कि ज़ैनब को महसूस हुआ कि दूर से कोई सवार चला आ रहा है। जनाबे ज़ैनब समझी शायद मेरा ये वहम हो, लेकिन जब और वो सवार करीब आया तो एक मर्तबा जनाबे ज़ैनब कुछ कदम आगे बढ़ती हैं और कहती हैं कि मैं इसको दूर ही रोक दूं ताकि बच्चों की नींद खराब न हो, लुटी हुई बीवियां आराम कर रही हैं, इनके आराम में खलल न होने पाए। अरबाब-ए-आज़म लेकिन वो सवार है कि करीब आता चला जाता है। एक मर्तबा जनाबे ज़ैनब ने कहा, ए सवार ठहर जा, अगर तुझे लूटना ही है तो जो कुछ बचा है सुबह में आके लूट लेना, हमारे पास अव्वलन तो कुछ बचा नहीं है, लेकिन अगर तुझे ये गुमान है कि कुछ है भी तो दिन के उजाले में आकर ले लेना, हम तुझे शौक से दे देंगे। लेकिन अजीजों, वो सवार है जो नहीं रुकता,
बढ़ता आगे बढ़ता चला आ रहा है। जब और करीब आ गया तो एक मर्तबा अली की बेटी को जलाल आ जाता है और कहती है, सवार खबरदार, तू हमें मजबूर समझ रहा है, तुझे नहीं मालूम कि मैं अली की बेटी हूँ। अब ये सुनना था कि आने वाले ने अपने चेहरे से नकाब को उलट दिया और कहता, ए बेटी, तुमने नहीं पहचाना मैं तुम्हारा बाबा अली हूँ। बेटी, तुमने नहीं पहचाना मैं तेरा बाबा अली हूँ। अब अजीजो, गैरतमंद बेटी और ऐसे घराने में पली कि जिसके घर से पर्दा निकला हो। अब जैनब को फौरन एहसास हुआ कि सर पे चादर नहीं है, सामने बाबा खड़े हुए हैं। बस पलट के बीबियों को आवाज देती हैं, ए बीबियों, चादर का कोई टुकड़ा दे दो, मैं अपने सर पे रख लूं, इसलिए कि मेरा बाबा आया हुआ है। लेकिन चादरें तो छीनी जा चुकी थी, चादर कहाँ से मिलती अरबाब आजाद। बस जैनब ने अपने आप को गिरा दिया और कहती है, ए बाबा, आप उस वक्त ना आए जब मेरे बच्चे अनु मोहम्मद कत्ल किए गए, आप उस वक्त ना आए जब अली अकबर शहीद कर दिए गए, ए बाबा, आप उस वक्त ना आए जब कासिम के जिस्म के टुकड़े हो गए, बाबा यहाँ तक कि आप उस वक्त ना आए जब मेरा चश्मा अली असगर शहीद हो गया, ए बाबा, आप उस वक्त भी ना आए जब मेरे माँ जाए के सूखे गले पर शिमर का खंजर चल रहा था, हद है बाबा, आप उस वक्त भी ना आए जब मेरे सर से चादर छीनी जा रही थी अरबाब आजा। अब मौला फरमाते हैं, ए बेटी, मैं सारा मंजर देख रहा था लेकिन इम्तिहान की घड़ी थी, मैं कैसे कुछ कर सकता था, मैं सारा मंजर देख रहा था। लो अजीजो, अब आपके सामने आखिरी मंजर पेश कर रहा हूँ। हुसैन गरीब पर सारी मुसीबतें टूट गई। शायद कोई ऐसा कोई मुसीबत न पड़ी हो जो हुसैन गरीब पर न पड़ी हो। अरबाब अज़ा, अब आखिरी मंजिल आपके सामने है, उस मंजर को अपने जहन में ले आए कि जब गरीब जहरा जलती हुई जमीन पर जीन से जमीन पर आ रहा था, लेकिन कैसे आया जिस्म में इतने तीर पेवल थे कि तीरों पर जिस्म मुअल्लक था, शिमर आगे बढ़ता है, सरोतन में जुदाई हो जाती है, माँ की आवाज गूंजती रहती है, ए शिमर, मेरा बच्चा बहुत प्यासा है। अरबाब आजा, अब कौन खबर पहुंचाए खैमे तक कि हुसैन शहीद कर दिए गए। अब जुलजना है जो हुसैन के चारों तरफ दौड़ रहा है, इमाम का दिफा कर रहा है। जब हुसैन कत्ल कर दिए गए तो जुलजना ने अपनी पेशानी को खून में रगड़ा, खून से आलूद किया, दर खैमा पर पहुंचता है और हिनहिनाना शुरू करता है। खाली जीन देखकर, कटी हुई बांगे देखकर फौरन सकीना समझ जाती है कि मेरा बाबा अब इस दुनिया में नहीं रहा। बस सकीना ने एक सवाल किया, ए सुलझना, बस इतना बता दे कि आखिरे वक्त में मेरे बाबा को पानी मिला कि नहीं। सुलझना ने सर हिला के इनकार किया। जैनब सकीना ने दीगर मस्तूरात ने ना हो मातम किया। वाह हुसैना, वाह मोहम्मदा, खयाम है ज़ैनब उदास बैठी है, जले खयाम है ज़ैनब उदास बैठी है, गुजर चुके है शहे हक से नाश बैठी है फैली दाश्त में हर सिमत तीरगी, अब तक बुझी बुझी है सितारों की रोशनी, अब तक बरस रही जमीन गर मुकी ही तत नहीं घटी, अब तार जिगर संभाला
जले खयाम है ज़ैनब उदास बैठी है, सुकून की को इन सूरत नास बैठी है। हर एक सिम तो है अंदो होयास बैठी है, बुझी नहीं अभी बच्चों की प्यास बैठी है। जिगर संभालो सकीना के पास बैठी है, जले खयाम है ज़ैनब उदास बैठी है। सकीना कहे आई गर्प दर आए, सुकून से हम अभी सीने पंके सो जाए। ये मुस्तरी है भतीजी को कैसे बहलाए, कहाँ से हा ए कर लाए। जिगर संभाल सकीना के पास बैठे हैं, जले खयाम है ज़ैनब उदास बैठी है। कलेजा था मुके बैठी है बानु दुखियारी, जिगर पनन ने मुजाहिद का जख्म है कारी। गले लगा तिथि झूले को दर्द की मारी, गजब के लू में उसको भी ले गए नारी। जिगर संभाल सकीना के पास बैठी है, जले खयाम है ज़ैनब उदास बैठी है, जले खयाम घबराएगी ज़ैनब घर जाएगी ज़ैनब, भैया जाके कहाँ पाएगी ज़ैनब, घबराएगी ज़ैनब। कैसा ये भरा बर्बाद इलाही, क्या आई तबाही अब इस कोला आबाद कभी पा घबराएगी ज़ैनब।
बरछी लगी सीने पे लगाती तीर गले पर बर्बाद हुआ घर अब कहाँ पाएगी ज़ैना घबराएगी ज़ैना फट जाएगा बस देखते ही घर को कले जा याद आओगे भैया दिल ढूंढेगा अब तुमको कहाँ पा घबराएगी ज़ैना बिल बाँचों की कहलाई तो कहलाई मैं लेकिन ये कैसे है मुमकिन बिल भाई की कहलाई तो मर जाएगी ज़ैना घबराएगी ज़ैना मातमे हुसैन।